اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك اللهم برحمتك أصلح لي شاني كله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا رب زدني علما دوستو بزرگو پچھلے ہفتے ہدایت پر بات ہو رہی تھی آج اسی کی تکمیل کریں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اور کوشش کریں گے کہ اگلے ہفتے نئی حدیث ہمارے سامنے آ جائے بنیادی طور پر ایک بات یاد کر رکھ لیجئے کہ ہدایت اللہ ہم سب کو عطا فرما دے اس کی کوئی انتہا نہیں ہے یا اس کا کوئی منتہا نہیں ہے جس طرح کہ اللہ پاک کی ذات کی عظمت کبریائی ان کی شان کی کوئی انتہا نہیں ہے ہدایت کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے یہ اس لیے کہ ہمارے نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت پر ہیں جس کی تفصیل پچھلے ہفتے گزر گئی لیکن ہر نماز میں آپ بھی پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم جبکہ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ انک علی صراط مستقیم سورہ یاسین میں کہ آپ ہدایت پر ہیں اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم آپ کے ماننے والے جتنے اس کی آواز تھوڑی نہ کم کیجیے گا بہت زیادہ ہاں بات لوگوں کے سمجھ میں نہیں آتی ہے پھر لوگ کہتے ہیں تھوڑا کم کر دیجیے ہر نماز میں نبی کے بعد مقام کس کا ہے صدیقین کا صدیقین کے بعد قرآن کی ترتیب کے اعتبار سے مقام کس کا ہے شہداء کا اور شہداء کے بعد مقام ہے صالحین کا صالحین کی بہت ساری قسمیں تو نبی نے صدیقین نے شہداء نے صالحین نے سب نے کہا اہدنا الصراط المستقیم اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کل یوم ہوا علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک بہت قیمتی بات لکھی ہے لکھا کہ ہر آنے والی گھڑی میں آن بولتے ہیں گھڑی کو سیکنڈ کہہ لیجیے آپ ہر آنے والی گھڑی میں اللہ پاک ایک نئی تجلی میں ہوتا ہے اللہ پاک کی ایک نئی شان ہوتی ہے اللہ پاک کا ایک نئے جی انوارات کا ظہور ہوتا ہے ان کے ہر لمحات میں اللہ پاک کی طرف سے ایک نئی رحمت کا نزول ہوتا ہے تو فرمایا کہ جس طرح کہ اللہ کے شان کی کوئی انتہا نہیں ہے اسی طرح ہر آنے والے لمحے میں اللہ پاک کی طرف سے اپنے نبی کے مقام میں اضافہ ہوتا ہے اور قیامت تک ابھی جس مقام میں دنیا سے آپ تشریف لے گئے صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک نبی جس طرح اللہ کی شان نئے نئے شان کا ظہور ہوگا تو ہر نئے گھڑی میں نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نئی نئی
تجلیات کا نزول ہوگا, وہاں اللہ کی کبریائی کی عظمت کا ظہور ہوگا, اور نبی پاک پر اللہ کی تجلیات کا نزول ہوگا. یاد رکھیں دو جملہ, ادھر ظہور ہوگا اور ادھر نزول ہوگا. آپ لوگ, ہم لوگ, اللہ ہمیں لے آئے اپنے نبی کے ساتھ ساتھ, اسی طرح مومنین, کاملین, صدیقین, شہداء صالحین, جو لوگ نبی پاک کی اتباع کرتے ہیں, ہمارا اپنا کوئی مقام نہیں ہے. اللہ کے نزدیک قیمت کی, جس چیز کی قیمت ہے وہ کیا ہے؟ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ظہر کی نماز آپ سب لوگوں نے جمعہ کی پڑھی, الحمدللہ یہ اتباع رسول میں پڑھی. ابھی عصر کی نماز آپ نے پڑھی, تو ایسا نہیں ہے کہ وہی تجلی جو ظہر میں ملی تھی آپ کو عصر میں ملی ہو. مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے بڑی اچھی بات لکھی, یہاں پڑھی, لکھا کہ ہر نماز نئی میں, مثلا آج عصر پڑھ لی, ابھی پھر مغرب پڑھیں گے, تو کل کی عصر میں جو ہم کو اللہ کی طرف سے نعمت ملی تھی, وہ نعمت آج عصر میں نہیں ملی. عصر میں ایک نئی نعمت اللہ پاک کی طرف سے ہمیں عطا ہوئی ہے, اس کا ادراک, اس کا احساس, اس کا شعور ہمیں ہو یا نہ ہو. اچھا بھائی, تو جب اللہ کی کبریائی عظمت شان کی کوئی انتہا نہیں, اسی طرح نبی پاک محمد الرسول اللہ کے مقام کی کوئی انتہا نہیں. تو جب اللہ پاک کی کوئی انتہا نہیں, نبی پاک کے تجلیات کے نزول کی کوئی انتہا نہیں, تو اسی طرح نبی پاک کی جو لوگ اتباع کرتے ہیں, ان کو بھی اللہ پاک کی طرف سے کسی مقام کی کوئی انتہا نہیں, ان کے کسی مقام کی انتہا نہیں. کیسے دوستو؟ یہ وہ رحمت کی پربہار وادی ہے یا سمندر ہے کہ جتنا انسان پیتا ہے اتنی اس کی تشنگی بڑھتی ہے. سمجھیے اس بات کو, انسان جتنا اللہ کے قریب جاتا ہے اس کو سیرابی نہیں ہوتی ہے. ایک عابد پوری رات روتا ہے اور ایک غیر عابد پوری رات سوتا ہے. فرض کر لیجئے ایک بہت بڑا بزنس مین, بہت بڑا پیسے والا, روزانہ $10,000-$20,000 کماتا ہے, تو ہر آنے والے دن اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کل اگر میں نے $10,000 کمایا ایک دن میں, تو آج میرے نفع کا ٹارگٹ $12-15 لاکھ ہونا چاہیے. اور پھر تیسرے دن اس کی کوشش ہوگی کہ آج $25 لاکھ ہونا چاہیے. اسی طرح صاحب ایمان جس مقام پر اللہ کی طرف سے پہنچ جاتا ہے, اس کے تحیر میں اور اضافہ ہوتا ہے, اس کی تشنگی اور بڑھتی ہے, اس کے پیاس کی کوئی انتہا نہیں. اس کے پیاس کی کوئی, جتنا پیتا ہے وہ اتنا ہی, اتنی زیادہ پینے کی اس کی طلب بڑھتی ہے. کیوں؟ ایک بند مکان میں تھا وہ, اس کو کچھ نہیں پتا, ہدایت کے ایک بند مکان میں تھا, اس کو کچھ نہیں پتا. کچھ مناجات کی اس نے, کچھ استغفار کیا اس نے, کچھ سجدے کیے اس نے, کچھ اللہ کی عبادت کی, اللہ تعالیٰ نے اس کے باطن کی روشنی کھول دی. کھول دینے کے بعد اب اس نے دیکھا کہ وہ اتنے سارے ستون ہیں یہاں, مثال کے طور پر آپ کو سمجھا رہا, اتنے سارے ستون ہیں, ارے اتنے نقش و نگار ہیں, اتنی کھڑکیاں ہیں, اور ساتھ ساتھ اس کو نظر آ رہا ہے کہ جس مکان میں میں ہوں یہ اگلے مکان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. اب اس کی کوشش ہوگی کہ اس مکان سے کوچ کر کے اگلے مکان میں منتقل ہو جائے. پھر اگلے مکان کا دروازہ کھول دیا گیا, اس نے پہلے کو یہ بھول گیا, اب اس کی چیزوں میں وہ مشغول ہو گیا. ابھی اس میں مشغول تھا ہی
कि उसको अचानक ये एहसास हुआ कि ये दोनों जो घर मैंने देखे थे ये तो कुछ भी नहीं, अगला तो इससे भी ज्यादा खूबसूरत है। वो अगले की तरफ चलेगा, पीछे की तरफ लौटेगा नहीं। यही राज है दोस्तों, यही राज है कि औलियाए किराम हम वक्त बेचैन है। क्यों बेचैन है? कि उन पर खुल चुका है मकाम कि जिस मकाम पे था मैं ये तो कुछ भी नहीं है, अगली मंजिल बहुत बुलंद वाला है। अब वो अगली मंजिल की तरफ चलता है, अब वो अगली मंजिल की तरफ जितना आगे बढ़ता जाएगा उतना ही इसको अपने नफ्स पर मलामत होगी और उतनी ही कसरत के साथ ये इस्तिगफार करेगा कि मैं तो अब तक टॉफियों से खेल रहा था, मकाम तो कुछ और है, मकाम तो। और ये सब के साथ होगा, जितना मकाम बुलंद होता चला जाएगा उतने अपने कमी का एहसास बढ़ता चला जाएगा और उतने ही अल्लाह की अजमतों की बरियाई का एतराफ होता चला जाएगा। अब दो बात है, क्या नबी पाक की राह जाएगा, नबी पाक अलैहि सलातु व तस्लीम पर ये सब जब फुतूहात हुई तो क्या कहा आपने? सुभान अल्लाह व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैक। लास्ट में जब तसव्वुफ की सारी मंजिलें तय होती है, तसव्वुफ छोड़ दीजिए, ईमान या एहसान, ये हदीस का लफ्ज है, एहसान की जितनी मंजिल बढ़ती चली जाती है तो सारे औराद व वज़ाइफ उसके छूटते चले जाते हैं, सिर्फ वो अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह की तहमीद में मशगूल होता है या अपने ऊपर इस्तिगफार करता है। नबी पाक अलैहि सलातु व तस्लीम पर जब सारे मकामात खोल दिए गए तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था? फसब्बिह बिहम्दी रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु काना। तो आपका क्या मामूल हो गया था? सुभान अल्लाह व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह, मुख्तसर सी तस्बीह पढ़ते और मंजिल की तरफ चलते रहते। ये तस्बीह और तहमीद क्यों होती थी दोस्तों? क्यों होती थी? कि या अल्लाह, हमने जो पिछले जो कुछ भी इबादत की है उसमें आपका हक मुझसे अदा, ये है तस्बीह का हासिल। तस्बीह का हासिल क्या है दोस्तों? यानी हमने जो कुछ भी किया है वो आपकी शान के मुनासिब हमसे। और तहमीद का क्या हासिल है? कि या अल्लाह, जितनी भी हम्द मैं कर चुका हूं उससे बहुत बाला और बुलंद आपका मकाम है। तो ए अल्लाह, कमी जो हो गई उस पर इस्तिगफार करता हूं और जो कोताही हो गई इसलिए उस पर हमको तौबा की तौफीक अता फरमा दीजिए। तो इस पर तौबा की। अच्छा भाई, बात यही खत्म कीजिए, बहुत बड़ी बात है, इसकी तफसील में हम नहीं उलझाना चाहते आपको। अब अल्लाह पाक करें कि देखो इस रास्ते पर जो तुमने कहा है कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो इस पे सबसे पहले चलने वाले कौन लोग हैं? अंबिया अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम। दूसरे नंबर पे कौन है? सिद्दीकीन। यहां तो सिर्फ यह है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, या अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर हमको चलाइए, यानी हमें बेलगाम न कर दीजिए, हमें बेलगाम। हमारा टारगेट कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो चल रहे हैं, हम उनके पीछे पीछे जा रहे हैं। कौन है? अबू बकर सिद्दीक हैं जी, उसके बाद शोहदा हैं, उसके बाद सालेहीन हैं। ये चार गिरोह दूसरी जगह कुरान ने कहा उलाइकल लजीन अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफीका। तो ये चार लोग हैं जो इस मंजिल पर जी हमसे आगे आगे चल रहे हैं। या अल्लाह, इन्हीं के रास्ते पर आप हमको चलाइएगा। और ये सब के सब चलते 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 ऐ अल्लाह ये आप तक पहुंच जाएंगे तो हमें भी इसी रास्ते पे इनके पीछे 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 चला के अपने आप तक पहुंचा लीजिएगा। इसी का नाम है हिदायत। इसी का नाम क्या है दोस्तों?
इसी का क्या नाम है, इसीलिए अंबिया ने भी कहा कि या अल्लाह मुझे अपने अजाब तक पहुंचाइए। सिद्दीकीन ने कहा या अल्लाह अपनी जात तक पहुंचाइए। या अल्लाह शोहदा ने भी कहा या अल्लाह अपनी जात तक पहुंचाइए। और सीधा रास्ता, ये सीधे कहां जाता है, अल्लाह पाक की तरफ, और ये सब के सब वहीं चले गए। अच्छा दोस्तों, तो ये चार जो लोग हैं, इन चार लोगों के नक्शे कदम पे चल करके इंसान को हिम्मत होगी। कुरान ने इसका तस्किरा क्यों किया, उलाइकल लजीना अनअमता सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, या अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर हमें चलाइए कि जिनके रास्ते, जिन लोगों पर आपने इनाम किया है, जिन लोगों पर आपने, देखिए किसी मंजिल की तरफ आप अगर अकेले आपसे कहा जाए कि जाओ, तो इंसान को अजनबीयत महसूस होती है जी, बेगानगीयत महसूस होती है, अचंभापन आता है, डर लगता है जी, सोचेगा कैसे जाऊं बाबा, रास्ता तो मुझे मालूम नहीं है। तो अल्लाह पाक कह रहे हैं कि देख तू नहीं जा रहा है अकेले, हमने तुझसे पहले चार ग्रुप को भेज दिया, चार लोगों को भेजा है, और तू इन्हीं के नक्शे कदम पर जब चलेगा तो तेरे अंदर हिम्मत पैदा होगी। और वो हिम्मत क्या है दोस्तों, सबसे पहली चीज ये कि तुमको निगाह में रखना है कि हमको जब अल्लाह के पास जाना है तो नबी पाक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तू इत्तेबा करेगा तो ये इत्तेबा खुद ही तेरे हाथ पांव कान नाक बनेंगे और तुझे हिम्मत के साथ कशा कशा लेकर के जी लेकर के चलेंगे। तो तेरे अंदर अजनबीयत की कोई बात नहीं आएगी। और सुन ले कि जब तू नबी के कदम पे चलेगा, नबी की इत्तबा करेगा, तो तुझे कदम उठाने की जरूरत नहीं है, कदम उठाने की जरूरत, बस तूने इरादा किया नबी की इत्तबा का, ये कदम खुद बखुद उठेंगे। और देख ले उसकी एक मिसाल लेता हूं, छोटा सा बच्चा चलने लगता है, अब्बू बुलाता है हाथ में टॉफी लेकर के या कोई चीज लेकर के, आजा बेटा ले ले, अभी इब्तिदा किया है उसने चलने की, वो अपने मकाम पर खड़ा होता है, छोटा सा मासूम बच्चा, कि हमको अब्बा की तरफ जाकर के टॉफी लेनी है, वो एक कदम उठाता है, फिर दूसरा कदम उठाता है, बाप देखता है कि बेटा मुझ तक पहुंचने में गिर जाएगा, तो अब क्या करता, खड़ा तो किया था इसी ने, बुलाया था इसी ने, लेकिन ये खुद चल करके उसको गोद में लेके अपने पास आ जाता है। हर ईमान वालों का मकाम यही है, हर ईमान वालों का मकाम, अल्लाह ने आपके सामने बता दिया कि नबी गए, जन्नत बता दी कि ये देखो ये मेरे हाथ में जन्नत है, तू कदम तो उठा जी। अरे बाबा उसी को कुरान ने कहा है ना कि अल्लाह यज्तबी इलैहि मन यशा, ये तो अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए खास है, व यहदी इलैहि मन युनीब, अल्लाह ताला चुन लेते हैं कुछ लोगों को, और दूसरा नंबर हिदायत का ये है कि व यहदी इलैहि मन युनीब, जो चलना चाहता है अल्लाह की तरफ, तो जब ये खड़ा होता है तो जैसे कि बाप अपने बच्चे को पकड़ के जाके गोद में लेके अपने पास बुला के ले आता है, इसी तरह अल्लाह इसको उठा के अपने पास ले आते हैं। व यहदी इलैहि मन युनीब, शर्त है इनाबत, शर्त क्या है इनाबत, इनाबत क्या है, दिल से अल्लाह की तरफ मुतवज्जे, उसी को कुरान ने दूसरी जगह कहा है कि मुखलिसीना लहुद्दीन, इखलास के साथ, भाई हमारे अंदर ताकत नहीं है, हमारे अंदर कुवत, अल्लाह पाक की जात इतनी बारी से कमाल, बल्कि मुंबई एक कमालात जी, वहां तक हम कैसे पहुंचेंगे, हम तो मखलूक ठहरे, अब वो तो खालिक है जी, हम तो आबिद ठहरे, वो तो माबूद है, हम तो साजिद ठहरे, वो तो मस्जूद है, हम कुछ भी नहीं, वो रब्बुल आलमीन है, वो बस अल्लाह पाक इतना चाहते हैं कि तू नमाज में जैसे कह रहा है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, और बंदा मैंने तुझे पहले ही कह दिया है ना कि वले अब्दी
मसाल जो तू मुझसे मांग रहा है वो मैं तुमको जो तू मुझसे मांग रहा है वो तुमको मैंने दे दिया, मैंने तुमको दे दिया। तो आप जब हिदायत मांग रहे हैं तो अल्लाह ने आपको हिदायत दे दी। बस अल्लाह ने कहा कि देख ले ये चार लोग हैं मेरे मुकर्रब, अंबिया सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन, और दो लोग हैं मेरे यहां मबगूस मलऊन, फिटकार है उन पर। देख लेना चाल में, ढाल में, अखलाक में, मदनियात में, सियासियात के अंदर, जिंदगी की किसी शोबे में न यहूदियों की इत्तेबा करना और न नसारा की इत्तेबा करना। अगर तू चाहता है कि मेरा मुकर्रब बन जा तो इन दोनों की नक्शे कदम पे मत चलना। क्यों? एक पर मेरा गजब नाजिल हो गया और एक गुमराह हो गए। एक पर मेरा गजब नाजिल हुआ और एक क्या हो गए? गजब क्यों नाजिल हुआ? गजब ज्यादा सख्त है बनिस्बत गुमराही के। अल्लाह कह रहे हैं कि यहूदियों को इल्म हासिल था, इल्म हासिल था। मिसाल के तौर पर मेरे हाथ में गिलास है और उसमें एक गिलास में पानी है और एक गिलास में पेशाब है। एक आदमी की आंख की रोशनी सही सलामत है, वो देख रहा है कि ये पेशाब है और ये पानी है। देख रहा है नहीं देख रहा है? आंख से देख रहा है। नाक का उसके सूंघने का जो सूंघने की जो कुव्वत है ये भी सही है, वो महसूस कर रहा है इसमें बदबू है और इसमें खुशबू है। जबान का उसके जायका भी सही है, महसूस कर रहा है कि ये कड़वा होगा, तेजाबियत है इसमें और इसमें शीरीपन है, हलावत है, मिठास है जी। उसके बावजूद ये पानी का इंतखाब न करके ये इंतखाब कर रहा है पेशाब का। तो अल्लाह ताला ने कहा इस पर मेरा गजब है। इसीलिए आपने सुना होगा बहुत सारे उलमाए किराम यहां आते हैं कि ला इल्मी के अंदर एक आदमी को पता नहीं है और गुनाह का काम हो जाए तो ये अल्लाह के नजदीक काबिले माफी है, लेकिन एक इंसान जान बूझ करके, जान बूझ करके या ये तसव्वुर करके कि अल्लाह तो गफ्फार है ही इसलिए मैं पीता हूं, पूछिए मैं फतवा नहीं दूंगा। यहां बहुत सारे लोग बैठे हुए उलमाए किराम, उनसे फतवा पूछिए तो क्या फतवा है इसका, ये मुसलमान रहेगा या काफिर है? देखिए ये कर मैं नहीं कर रहा हूं। यहूद ने क्या किया? कुरान कहता है यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपकी शरीयत को, कुरान को, हिदायत को, अल्लाह की वहदानियत को, अल्लाह की किबरियाई को, सब कुछ को ये जान रहे हैं। ऐसा जानते हैं जैसे कि अपने बेटा को जानते हैं कि ये मेरा ही बेटा है, लेकिन उसके बावजूद इसलिए अल्लाह ने एक शिकायत की कुरान में यहूदियों के लिए वमा कदरुल्लाह हक कदरी, जैसा कि अल्लाह के कदर का मंजलत का हक था इन्होंने अदा नहीं किया। तो अल्लाह करें कि देखो मुसलमानों, देखो मुसलमानों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों, अल्लाह का कानून नबी पाक मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की जबान से सुन लेने के बाद हमारा किरदार ये होना चाहिए कि हम नबी के ऊपर एतमाद करके अल्लाह की मार्फत की बात पर यकीन करके अपने कदम को बढ़ा दें। अब जब जाहिर हो गया कि ये गंदी चीज है तो उसका इंतखाब जी, अल्लाह ताला ने एक और भी अंदाज में बड़े प्यारे उसलूब में कहा वला तकूनू कल्लदीन उतुल किताब मिन कब्ल फताल अलैहिमुल अमद फकसत। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
ला इलाहा। अल्लाह ने कहा देखो नबी पाक के मानने वालों, वला तकूनू कल्लदीन उतुल किताब मिन कबल, देखो तुम ऐसे मत हो जाना जैसे पहले लोग बन गए थे अहले किताब। क्या फताल अलैहिमुल अमद, एक लंबी मुद्दत गुजर गई उन पर, फकसत कुलूबुह, उनका दिल किताब पर अमल न करने की वजह से क्या हो गया, सख्त हो गया। क्या हो गया? अल्लाह मेरा दिल ना सख्त करे भाई, और ना आप में से किसी का करे। दिल की सख्ती क्या है कि कुरान को न मानना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को न मानना, यह है दिल का सख्त होना। दिल का सख्त होता नहीं है कि एक आदमी ने मांगा कुछ दे दो, खाने को नहीं दिया। सबसे बड़ी दिल की सख्ती यह है कि वो अल्लाह को न माने और रसूल को न माने। तो कुरान ने कहा वला तकूनू कल्लदीन उतुल किताब मिन कब्ल फताल अलैहिमुल अमद फकसत कुलूबुहुम वकसीरुम मिनहुम फासिकून। और फिर उसके बाद बड़ी प्यारी बात अल्लाह ने कही, इलमु अन्नल्लाह युहयिल, पढ़ दीजिए हाफिज कुरान लोग, इलमु अन्नल्लाह युहयिल अर्ज बाद मौतिहा कद बय्यनल आयात लिकौमी याकिलून। कही अल्लाहु अकबर, आपको अगर यकीन जाने ना कुरान पढ़ने आ जाए ना मजा आता है। अल्लाह करे देखो देखो देखो, अरे नबी पाक के उम्मती तुम देखो सुनो, मैंने तुमको नसीहत तो कर दी है लेकिन सुन लो, जिस तरह के जमीन बारिश बरसने से जिंदा हो जाती है, कुरान के पढ़ने से इंसान ईमान वाले का दिल जिंदा हो जाता है। खलास मामला मेरा अल्लाह मेरा साफ कर गया, मेरा अल्लाह मेरा साथ बहुत देता है। यकीन जाने हम ही न दे उनका साथ तो और बात है ना, इलम यकीन जान लो। अल्लाहु अकबर, इस आयत को यहां पे लाने की इल्लत यही है कि अल्लाह मुझे मायूस नहीं करना चाहता। इलम अन्नल्लाह युहयिल अर्ज बाद मौतिहा, जमीन मर जाती है, लाख तुम्हारे गुनाह हो जाए उनको कभी भी उनकी अदालत में बड़ा न समझना, और अल्लाह से कहना कि अल्लाह मैं तो बंदा हूं, तू ही गंदा, बंदा होता ही गंदा है। ए अल्लाह मैंने तो अपने आप को गंदा कर लिया, ए अल्लाह तू पाक है, तेरा नाम भी पाक है, अपने पाक नाम ला इलाहा इल्लल्लाह की बरकत से इसको भी पाक कर दे। या अल्लाह जिस तरह तूने बारिश से जिंदा कर दिया है दिल को, इस कलमे से मेरे दिल को जिंदा कर दे। ए अल्लाह इस काबिल बना दे कि ये दिल तुझे देख सके, ये दिल। इन्नल्लाह युहयिल अर्ज बाद मौतिहा कद बय्यनल आयात। अल्लाह अकबर, अल्लाह करे मैंने अपनी बात खोल करके तुमसे कह दिया। क्यों? लिकौमी याकिलून, होश रखते हो तो संभल जाओ अभी भी, होश रखते हो तो अभी भी संभल जाओ, वक्त नहीं गया है, सुबह का भूला हुआ शाम को वापस आ गया, उस पर कोई इल्जाम नहीं। शाम का रूठा हुआ सुबह में अपने बाप के घर आ गया, उसके लिए बाप दरवाजा खोल देता जी, बल्कि फोन करके कह देता है बेटा तू कहीं भी है प्लीज आ जा मेरा लाल, कहीं है तू जी। तो अल्लाह ताला ने उसी को कहा मैं जौफुल लैल में पुकारता हूं, है कोई जिसको मैं हिदायत दूं, है कोई मगफरत का मांग लेने वाला है? दोस्तों बात दूसरी तरफ चली जाएगी। तो अल्लाह ने कहा कि देखो यहूदियों के नक्श कदम पर भी न चलना, और ला इल्मी में जो लोग गुमराह हो गए इल्म न रखने की बुनियाद पर, वो कौन है? नसारा। तो अल्लाह ने कहा कि न तुम यहूदी बनना और न नसराना बनना। किस चीज में भाई? हम लोग ये सोचते हैं कि नमाज में तो हम पूरी इत्तेबा करेंगे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जहां मस्जिद से निकले तो होटल में किसकी इत्तेबा करेंगे? सभी लोग नाराज हो गए, देखिए सब कुछ खामोश है जी। कारोबार में अरे बाबा, हाय हाय हाय, अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अस्मा बिन्त अबी बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा सहाबियां, एक वाक्य याद आ गया अचानक अभी, जिनकी शादी किससे हुई है जी? जुबैर इब्न अल अवाम हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक के दामाद हैं। अरे बाबा उन्हीं के लड़के ना अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हा। सुनिए,
कैसे लोग हैं, कैसी खातून है। एक ताजिर आ गया मदीने में, गर्मी का दिन था, जून जुलाई की गर्मी होगी, तो ताजिर वो हुजूर का जमाना करीब, ताजिर ने कहा कि भाई साहेब खाना है, तो अब्दुल्लाह इब्न जुबैर नहीं थे, उनकी बीवी थी अस्मा बिन्त अबी बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। किसी के मकान में कारी साहब साया में खड़ा हो जाना कोई बात है? कुछ भी नहीं, हम किसी के मकान के साया में खड़े हो जाते हैं। लेकिन देखिए ये लोग बड़े आला दर्जे के मुत्तकीन थे। तो ताजिर ने इत्तला कराई कि ए अबू बकर की बेटी, मैं मदीने का रहने वाला नहीं हूं, मैं एक ताजिर हूं, कुछ सामान बेचता हूं, जैसे गांव में लोग बेचते हैं खिलौने मिलौने ये सब, तो मैं आपके मकान के साये में खड़े होकर के अमीन भाई चीज बेच लूं, क्या ख्याल है आपका? ये मांगनी चाहिए इजाजत, नहीं मांगनी चाहिए जी? ये तो कोई चीज ही नहीं है, कोई चीज है लेकिन इजाजत मांगी। तो हजरत आसमा ने इजाजत दी, इत्तला आई घर से कि ये मकान मेरा नहीं है, मेरे शौहर का है, और मैं शौहर के मकान की मालिक तो नहीं हूं, मैं नफा हासिल करने की मुख्तार हूं, लिहाजा वो अब्दुल्लाह आ जाए तो उन्हीं से इजाजत लीजिएगा। कैसा आहद है भाई, कैसा वक्त है, मैं तो हैरान हूं। देखिए जब ना अल्लाह ताला ने कहा वह कुल्लन वाद अल्लाहुल हुस्ना, जिसने एक दफा नबी पाक को देख ली है ईमान की हालत में, उसके लिए जन्नत का अल्लाह का तो मैंने वादा कर लिया है। हुस्ना जन्नत का नाम, कुल्लन वाद अल्लाहुल हुस्ना। अच्छा बाबा, तो गोया के जिन लोगों पर इनाम होगा वो चार लोग हैं, अंबिया, सिद्दीकीन, शुहादा और सालिहीन। और जिन लोगों पर अल्लाह की नाराजगी है वो कौन है? मगजूब अलैहिम कौन है? यहूद। वलज़ालीन नसारा। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो दुआ मांगी, बस खत्म करता हूं बात को मैं। अल्लाह के रसूल ने दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ। या अल्लाह इल्म तो बहुत है, अव्वल तो जो दुनिया कमाने का इल्म है, नाराज मत हो जाइएगा, उसको इल्म कहना कहना, जोर से बोलिए, ये सारे इंजीनियर तक आप ही को पकड़ेंगे, मुझे नहीं पकड़ेंगे, वो इल्म नहीं है। मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह दारुल देवबंद में आए, दारुल हदीस में उन्होंने बयान किया, उन्होंने कहा कि भाई जो दुनिया कमाने का इल्म है उसको इल्म मत कहो, ये एक हुनर है, ये एक हुनर है। उन्होंने कहा कि मकान बना लेना कोई इल्म है, कबूतर भी बनाता है, कबूतर भी जी स्टोर कर लेना रोजी को, ताकि सर्दी के दिनों में खाए बरसात के ये चूटी कर लेती है, तो ये इंसान का कोई कमाल नहीं है जी। अच्छे और बुरे की तमीज कर लेना, ये शहद की मक्खी करती है, उसका एक हाकिम होता है और एक जल्लाद को साथ साथ रखती है, वो शहद की मक्खी आंसू, जो शहद की मक्खी बाहर से गंदगी चूस के लेके आती है, ये हाकिम वक्त यासू जल्लाद को हुक्म देता है काट के दो टुकड़े कर देता है। कहा यह हुक्मरानी भी नहीं, कहा हुकूमत करना उसके लिए भी इंसान नहीं आया। ये मौलाना उमर साहब की तकरीर है पालनपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की। कहा सियासी लोगों को कहा कि ये भी कोई कमाल नहीं इंसानियत का, दो मुर्गा लड़ता है, लड़ते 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 एक मुर्गा दूसरे मुर्गे को जेर कर देता है, जो मुर्गा जीत जाता है वो दोनों पर ऐसे कर लेता और कू क्रू कू ऐसा आवाज दे देता, यानी मेरी हुकूमत आ गई। तो उनका ये इंसानियत का कमाल नहीं है, ये इंसानियत का कमाल, इंसानियत का कमाल यह है कि जमीन पर रहते हुए, इस दुनिया में रहते हुए अर्श आजम पर रब करीम के साथ इंसान का ताल्लुक हो जाए, इस जमीन पर रहते हुए अर्श आजम के रब अजीम के साथ इंसान का रब पैदा हो जाए। इसी इल्म को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर के आए। और फिर मौलाना ने तर्दीद की कि जो स्कूल वाले कॉलेज वाले यूनिवर्सिटी वाले इस आयत को इस्तेमाल करते हैं अकराब इसमें रब कल्लदी खलक, उन्होंने कहा उन्होंने बिल्कुल कुरान को मस्क कर दिया है। क्यों? यहां अल्लाह ने कहा अकरा बिस्मी रब्बिक, रब कहा, कहा वो इल्म जिससे अल्लाह इंसान की मार्फत में इजाफा हो, वो इल्म है, उस इल्म की बुनियाद पर क्या आप ज्यादा कमा लीजिए,
दुनिया को ज्यादा जमा कर लीजिए, तिजारत के तरीके जान जाइए, उनका ये इल्म है ही नहीं। यहां पर शर्त है ना, इकरा बिस्मी रब्बी कल्लजी खलक, अपने रब के नाम के साथ पढ़ो जिसने तुमको पैदा किया है। का इल्म से मुराद इल्म मार्फत है, इल्म से मुराद, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने कहा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया व कल्बन खाशिया व लिसानन जाकिरा व अमलन मुतकब्बला व वलदन सालिहा व शिफाअन मिन कुल्लि दा। एक दुआ ये की, दूसरी दुआ अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यन्फा, या अल्लाह मैं उस इल्म से पनाह चाहता हूं कि जो इल्म तेरी मार्फत में मेरा मेरी मदद न करे। वह कल्बिन ला यख्शा, और ऐसे दिल से भी पनाह चाहता हूं कि जो तुझसे न डरे। वह मिन नफ्स ला तशबा, और ऐसे नफ्स से कि सब कुछ हो उसके बावजूद ये बेचैनी के साथ फिर रहा है, रात में नींद नहीं आती इसको। कहता है मौलाना बहुत डिप्रेशन है, बहुत टेंशन है। अल्लाह का शुक्र है मुझे तो कोई टेंशन नहीं, और कारी साहब को भी नहीं, वो कोई भी दीनदार आदमी को टेंशन नहीं है ना कारी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। देख लीजिए जी, टेंशन को खत्म करने का एक ही इलाज है, एंटीबायोटिक जो है अल्लाह का जिक्र। الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب। ठीक है दोस्तों, तो हुजूर ने कहा ऐसे इल्म से भी पना और ऐसे कल्ब से भी पना जिसमें तेरी खौफ ना हो, और ऐसा नफ्स जो कभी सैराब ना हो, और क्या फरमाया जी, और ऐसी दुआ कि जिसको तू कबूल ना करे जी। ومن دعوة لا يستجاب لها, ऐसी दुआ जैसे बहुत सारे लोग, क्या हो रहा है, हाथ का मैल छुड़ा रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं आप लोग, साबुन से हाथ धो रहे। देखिए हजरत मौलाना शाह अबरार साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते थे कि देख बाबा, दुआ एक इबादत है। सही बात है ना, कुरान में भी है दुआ, हदीस में भी ये दुआ इबादत है। तो कहा इबादत को नबी ये पांच के तरीके से करोगे आसिक तो कबूल हो जाएगी। तो कहा दुआ में हाथ यूं फैलाओ और बीच में थोड़ा सा गैप रखो, इतना मत कर देना इतना, और देख लीजिए ऐसे आप कीजिए तो ये शक्ल बन जाती है अल्लाह की। मैं कितनी दफा दोस्तों को समझाया, ये देखिए, कहा ऐसे दुआ मांगो, ये सीने के सामने हाथ फैला दो, ये तरीका है, ये सुन्नत के मुताबिक होगा तो अल्लाह कबूल कर लेंगे। अब ये क्या शर्मा रहे हैं, शर्म लग रही है, मांग रहे हैं शर्मा रहे हैं। और कारी साहब कहते हैं हाथ धुलने साबुन से, साथ ही साथ अच्छे अच्छे खासे लोगों को देखा। खैर दोस्तों, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया इल्म वो दे जो नफा हो। नफा वाला इल्म कौन है दोस्तों, जिससे अल्लाह की मार्फत में इजाफा हो जाए। अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह 100% हमको हिदायत अता फरमाए, और 100% हिदायत पर हमको इस्तेकामत भी अता फरमा दे, और इस्तेकामत पर अल्लाह की तरफ से जो इनामात है वो भी अता फरमा दे। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह बड़ी प्यारी प्यारी बात कहते थे, फरमाते थे कि देखो हर नमाज के बाद जो दुआ मांगो, देखिएगा उनके मलफूजात में मौलाना मंजूर नुमानी ने लिखा है, अल्लाह से ये कहो कि या अल्लाह आज की नमाज में आपकी तरफ से जो मिलने वाली नेमत थी, हमसे वैसी नमाज तो नहीं हुई, पर ए अल्लाह वो जो नेमत मिलने वाली थी वो मुझे अपने फजल से अता कर दो। इसीलिए इंतकाल के वक्त हजरत मौलाना एक दुआ पढ़ते पढ़ते इंतकाल कर गए, मैं खत्म कर देता हूं बात। अल्लाहुम्मा मग़फिरतक औसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतक अरजा इंदी मिन अमली, और हजरत मौलाना का इंतकाल हो गया। इसी दुआ को पढ़ते पढ़ते इंतकाल हो गया। ठीक है दोस्तों, अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आले सय्यदना मुहम्मद, अफजल सलावातिका बियादद मालूमातिका बारिक व सल्लिम अलैह। या अल्लाह खताओं को बख्श दीजिए, दरगुजर कर दीजिए। या अल्लाह हमारे दर्स में जो कमी बेशी कोताही हो जाती है, या अल्लाह उसको भी हमें माफ कर दे। या अल्लाह हमें मालूम है ये हदीस कुदसी है, इसका हमसे हक अदा नहीं हो पाता है, मेरे अल्लाह मैं तो बहुत ही नातवान हूँ,
मेरे अल्लाह मेरे पास इल्म भी नहीं है, तकवा भी नहीं है, या अल्लाह ये तेरा फजल है कि तूने यहाँ बैठाया है, सत्तारी का मामला तूने किया, या अल्लाह जिस तरह आपने अपने फजल से हमें यहाँ तक पहुँचाया है हमें अपने नबी के साथ साथ लगा दीजिए। अरे मेरे अल्लाह हमारे ये तमाम दोस्त अहबाब जो हाथ फैलाए हुए हैं हम सबको नबी के साथ क़यामत के दिन हश्र फरमा लीजिएगा। या अल्लाह हमारे उयूब पर पर्दा डाल दीजिए, गुनाहों को माफ़ कर दीजिए, या अल्लाह गैबी तमाम नेमतों को हम पर बतर जाए अतम अता कर दीजिए। या अल्लाह हमारे एक साथी ने अभी कहा है उनकी बच्ची बीमार है, या अल्लाह उनको शिफा अता फरमा दीजिए। और भी साथी हैं दोस्त अहबाब हैं जिनके बीवी बच्चे बीमार हैं, या अल्लाह उनको भी सेहत आफियत अता फरमा दीजिए। या अल्लाह बिन मांगे वो सब कुछ दे दीजिए जो हमारे लिए दुनिया आखरत की भलाई है। या अल्लाह बिन पनाह चाहे उन तमाम चीज़ों से भी पनाह दे दीजिए जिससे हमारे नुकसान है। या अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमा ले। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैर।